एक समय की बात है। एक गांव में एक भूखा कुत्ता घूम रहा था। वह बहुत कमजोर हो चुका था और खाने की तलाश में इधर-उधर भटक रहा था। अचानक उसे एक कसाई की दुकान के बाहर एक हड्डी मिल गई। वह बहुत खुश हुआ और जल्दी से उसे मुंह में दबाकर एकांत में खाने के लिए निकल पड़ा। चलते चलते वह एक नदी के पास पहुंचा। जब उसने नदी के पानी में झांका तो उसे अपनी ही परछाई दिखाई दी। लेकिन उसने सोचा कि पानी में कोई दूसरा कुत्ता है जिसके मुंह में भी हड्डी है। वह लालच में आ गया और सोचा, अगर मैं इसकी हड्डी भी ले लूं तो मेरे पास 2 हड्डियां हो जाएंगी। उसने उस कुत्ते, अपनी ही परछाई, को डराने के लिए जोर से भौंकने की कोशिश की। जैसे ही उसने मुंह खोला, उसकी अपनी हड्डी पानी में गिर गई और बह गई। अब उसके पास कुछ भी नहीं बचा। वह बहुत दुखी हुआ और पछताने लगा, लेकिन अब कुछ नहीं हो सकता था। सीख: लालच हमेशा नुकसान का कारण बनता है। हमें संतोषी और समझदार बनना चाहिए।